पार्ट 6 मेरी आदत। गीदड़ और ऊंट दोनों बड़े मित्र थे। वे एक वन में रहते थे। दोनों एक साथ चलते थे, एक साथ खाते थे और एक साथ सोते थे। वे अच्छे मित्र बनकर जीने लगे। गीदड़, चकाल, ऊंट, कैमल, मित्र, फ्रेंड। इससे मालूम होता है कि गीदड़ और ऊंट बड़े दोस्त थे। वे एक साथ चलते थे, एक साथ खाते थे, सोते थे, अच्छे मित्र बनकर जीते थे। Jackal and Camel were good friends. They stayed together, walked together, ate together, and slept together. They lived together as good friends. एक दिन गीदड़ ने ऊंट से कहा, अरे चलो, पास ही एक गन्ने का खेत है, वहां चलकर गन्ने चूसेंगे। ऊंट ने कहा, चलो, तू मेरी पीठ पर बैठ, हम जल्दी चलकर मीठे मीठे गन्ने चूसे। शब्दार्थ है गन्ना, शुगरकेन, खेत, फील्ड, पीठ, हम, मीठा, स्वीट। एक दिन गीदड़ ने ऊंट से कहा कि हे मित्र, पास में एक गन्ने का खेत है, वहां चले तो हम अच्छी तरह गन्ने का जूस पी सकेंगे। One day, Jackal said to the camel, "Hey, there is a sugarcane field nearby. If we will go there and we can taste it." Camel said, "Come, you sit on my back. We will go fast and eat sweetie canes." दोनों चल पड़े। चलते चलते एक खेत में पहुंचे तो गन्ने देखकर बहुत खुश हुए। गन्ने खूब मोटे थे, वे मीठे रस से भरे हुए थे। दोनों खूब गन्ने चूसने लगे। जब गीदड़ का पेट भर गया तो वह ऊंचे सुर में गाना गाने लगा। मीठे रस, शुगर जूस, चूसना, टू सिप, पेट, स्टोमक, गाना गाना, टू सिंग ए सॉन्ग। इसमें से अर्थ होता है कि वे गन्ने के खेत में पहुंचने पर देखा कि गन्ने मोटे मोटे होते हैं। इसमें अधिक गन्ने का रस है और वे सब पीने लगे। और जब गीदड़ का पेट भर गया, वह ऊंचे स्वर में गाना गाने लगा। Both went and reached the field. They were very happy, and when they saw the sugar canes were very tasty. They were filled of sugar juice and both started to sip the canes. When the jackal's stomach got filled, it started singing song in loud voice. ऊंट ने उसे मना किया, कहा, अभी खेत का मालिक आ जाएगा तो बहुत मारेगा। गीदड़ ने कहा, मेरी तो यही आदत है, जब मेरा पेट भर जाएगा तो मैं गाना जरूर गाता हूँ। इसका अर्थ है मालिक, ऑनर, मारना, टू बीट, आदत, हैबिट, जरूर, डेफिनेटली। ऊंट ने कहा,
ऐसा मत कर, गाना मत गान, क्योंकि यदि इस खेत का मालिक आए तो हम दोनों को वे बहुत मारेंगे। गीदड़ ने कहा, यह तो जब मेरा पेट भरता है तब यह मेरी आदत है गाना गाने की। The camel stopped him and said, "Now the owner of the field will come and he will beat us." The jackal said, "This is my habit. When my stomach is full, I will definitely sing a song." खेत के मालिक ने गीदड़ की आवाज सुनी। वह दौड़ आया। गीदड़ झाड़ी में छिप गई। किसान ने लाठी से ऊंट को बहुत मारा और चला गया। आवाज, साउंड, लाठी, स्टिक, झाड़ी, बुशेस। इस समय खेत के मालिक आकर ऊंट को बहुत अधिक पीटा। गीदड़ ने वहां के झाड़ियों में छिप गया। The owner heard the voice of the jackal. He ran to the field. Jackal hid in the bushes. The owner beat the camel with the sticks and he left. के चले जाने पर झाड़ी में से गीदड़ बाहर आया। उसने कहा, ऊंट मामा ठहरो, मैं भी चलता हूँ। इतना कहकर गीदड़ फिर ऊंट के पीठ पर सवार होकर चल पड़ा। गीदड़ के मन में सोच रहा था, आज उस बुद्धू को खूब पिटवाया। ऊंट ने भी गीदड़ को एक सबक सिखाने की बात सोची। पूरा मार खाकर ऊंट ने वहां से जाने का निश्चय किया। तब झाड़ियों से गीदड़ आकर उससे कहा, मामा मैं भी आता हूं। और उसके मन में यह था कि इस बुद्धू को बहुत अधिक मार मिला। ऊंट ने भी यह सोचा कि उसे एक पाठ सिखाना है। शब्दार्थ है ठहरो, वेट, पिटवाना टू गेट बीटन, सबक सिखाना टू टीच ए लेसन। When the farmer left, the jackal came out of the bushes and said, "Camel uncle, wait, I am coming." Traveling on the back of the camel, the jackal thought, "Today I have got him well beaten." The camel also planned to teach him a lesson. एक नदी थी। ऊंट उस नदी में उतरकर लोट लगाने लगा। गीदड़ ने कहा, मामा यह क्या करते हो, मैं डूब जाऊंगा। ऊंट बोला, मेरी यह आदत है, जब मेरा पेट भर जाए तो मैं लोट लगाया करता हूं। इतना कहकर ऊंट पानी में लोट लगाने लगा। पानी गहरा था। गीदड़ उसमें डूब गया। शब्दार्थ है नदी, रिवर, लोट लगाना टू डाइव इन द वाटर, डूब, सिंक, गहरा, डीप। नदी ऊंट के पेट पर बैठकर गीदड़ नदी पार कर रहा था। इस समय ऊंट नदी में लोट लगाने लगा। गीदड़ ने पूछा, मामा आप क्या कर रहे हैं, मैं इसमें डूब जाऊंगा। ऊंट ने कहा कि यह मेरी आदत है कि जब
मेरा पेट भर जाएगा तब नदी में या जल में लोड लगाना है। They had to cross a river. The camels started diving in the river. The jackal said, "Uncle, what are you doing? I will sink." Camel said, "This is my habit. When my stomach is full, I will dive in the water." Having said this, camel dived down in the water, and the jackal sank. शिक्षा: सच्चा मित्र कभी दूसरों को धोखा नहीं देते। Moral is that good friend never cheat on another.